शिव पूजा के 4 अंग हैं। कौन कौन? पहला रुद्राक्ष। शिव पूजन करो तो रुद्राक्ष अवश्य धारण करो। कई लोग कहते हैं तुलसी और रुद्राक्ष एक साथ नहीं पहनना चाहिए, पहनना चाहिए। दूसरा है भस्म, पूजन करने बैठो तो मस्तक पर भस्म लगाओ, शिव पूजन करने बैठो। तीसरा मंत्र जाप, नमः शिवाय नमः शिवाय नमः शिवाय का जाप करो। और चौथा क्रम है पूजन, फिर भगवान की पूजन करो। ऐसा नहीं सीधे पूजन करने लगे, नहीं, पहले रुद्राक्ष, भस्म, मंत्र जाप, फिर शिव पूजा। और चारों अंगों से परिपूर्ण होकर पूजा करके ही उस जीव को पूर्ण फल की प्राप्ति होती है।